ये कौन सा फोन है? Realme P3 Pro जो अंधेरे में ग्लो करता है लुक तो काफी प्रीमियम है इसका। और परफॉर्मेंस और भी जबरदस्त क्योंकि इसमें है सेगमेंट्स फर्स्ट स्नैपड्रैगन 7S Gen 3 की पावर। गया फोन पानी में। पर इसको कुछ नहीं होगा क्योंकि इसके अंदर है IP69 रेटिंग। गेमिंग करते हुए हीट तो करता होगा ना। इसका बड़ा कूलिंग चैम्बर इसको बिल्कुल कूल रखता है और इसकी क्वाड कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले में खेलने में मजा भी आता है। फोन इतना पतला है, बैटरी तो कम होगी। अरे 6000 mAh की विद 80 वोल्ट अल्ट्रा चार्जिंग। और इसकी वो अरे वेट, इम्प्रेसिव। और प्राइस 22,000 रुपए से भी कम।